बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SSC इलेक्ट्रॉनिक चैनल में खुशामदीद जी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज जी हमारे पास चाइना का टेलीविज़न है जी, 17 इंच का। तो इसको ऑन करके देखते हैं जिसमें क्या फ़ाल्ट है जी। फ़ाल्ट का मैंने पहले ट्रेस किया हुआ है जी, देखा हुआ है, ऑन यहाँ से किया हुआ है। तो हम टेलीविज़न को ऑन करते हैं यहाँ से जी। तो टेलीविज़न को हमने ऑन किया जी, तो ये देखें जी, आपके सामने टेलीविज़न ऑन हो गया जी, लेकिन टेलीविज़न की आवाज़ नहीं आ रही जी। हमने देखा था जी पहले ही, आवाज़ नहीं आ रही। सिर्फ आपको दिखाने के लिए हमने टेलीविज़न को दोबारा चेक किया जी। तो ये देखिए टेलीविज़न जो हमारा ऑन है, पिक्चर ओके है जी, लेकिन हमारे टेलीविज़न की आवाज़ नहीं आ रही। तो ये हमारे जी किसी भी चैनल पर टेलीविज़न की आवाज़ नहीं आ रही। तो बाद का जो टेलीविज़न की आवाज़ नहीं आती, जो छनकाहट सी आती है जी। तो यहाँ से उसकी सेटिंग होती है जी, जो साउंड सिस्टम होता है, ये 6.0 पे अक्सर आवाज़ नहीं आती, और 5.5 पर आती होती है जी आवाज़। यहाँ पर सेटिंग करनी चाहिए जी, यहाँ से आवाज़ आती है, लेकिन वो तब आती है जब हमारे स्पीकर कुछ ना कुछ आवाज़ दे रहे हों, लेकिन हमारे स्पीकर में कोई चीज़ नहीं आ रही। तो इसका साउंड IC ख़राब हो गया जी, या स्पीकर ख़राब हो गया। इसको चेक करते हैं जी। सबसे पहले टेलीविज़न खोल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। टेलीविज़न को हमने खोल लिया जी। सबसे पहले हम अपने टेलीविज़न का स्पीकर चेक करेंगे जी, अपने मीटर की मदद से। मीटर को हमने कंटिन्यूटी पे किया है जी, तो आपको दिखाते हैं जी। यहाँ स्पीकरों की जो प्रॉब होती हैं, यहाँ पर हम मीटर की प्रॉब लगाएंगे। तो ये देखें जी, हमारा मीटर कंटिन्यूटी शो कर रहा है, वो नज़र आ रहा होगा, ये देखें जी। और स्पीकर से आवाज़ भी आ रही है हल्की सी। तो यानी हमारा स्पीकर ठीक है जी। तो इस तरह हम दूसरा स्पीकर भी चेक कर लेंगे जी। ये दूसरे स्पीकर को हम प्रॉब लगाते हैं जी दूसरी तरफ, जो कि हमारी राइट साइड है। यहाँ पर हमने प्रॉब लगाई, ये देखें जी। तो ये हमारा स्पीकर दोनों ही ठीक हैं जी, यानी हमारा स्पीकर दोनों ठीक हैं, स्पीकरों में फ़ॉल्ट नहीं है। सबसे पहले हमें स्पीकरों को चेक करना होता है जी। इसके बाद हम अपने IC को चेक करेंगे जी। तो इसको टेलीविज़न को हम ऑन करते हैं जी, ऑन करके देखते हैं जी इसका IC वगैरह जो ज़्यादा हीट तो नहीं हो रहा। तो जो IC तो फट तो नहीं गया जी, इसको देखते हैं। और IC के वोल्टेज चेक करेंगे, क्या हमारे IC पे हमारे जो वोल्टेज होते हैं 15 वोल्टेज, 13 से लेके 15-17 वोल्टेज तक वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। तो सबसे पहले टेलीविज़न को ऑन करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं जी। तो ये हमारा साउंड IC है जी, इसका एम्पलीफायर IC जो होता है, जो देखें लगा हुआ हमारा TDA 2003। ये आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जी हम। ये हमारा IC है जी, इसको जूम करते हैं जी। ये देखो, ये हमारा IC लगा हुआ है जी, लेकिन ये फटा नहीं है, बिल्कुल ठीक है जी। IC तो फ़िलहाल ठीक लग रहा है जी। तो इसको अब हम ऑन करके देखते हैं क्या हमारा IC ज़्यादा हीट हो रहा है। फिर हम अपने IC के वोल्टेज चेक करेंगे, क्या हमारा IC पर वोल्टेज जो कि 14-15 वोल्टेज, 13 वोल्टेज होते हैं, 13-14-15 वोल्टेज तक होते हैं, वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। अगर वो भी आ रहे होंगे तो फिर हमारे अपने IC को चेक करेंगे कि हमारे IC पे जो ग्राम आ रही है कि नहीं आ रही। तो इसको हम ऑन करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं जी। टेलीविज़न को हमने ऑन कर दिया है जी। तो टेलीविज़न हमारा ऑन है जी तकरीबन 5-6 मिनट से। तो टेलीविज़न हमारा ऑन है जी, आपको आईने में दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। चलो, तो हम अपने IC को चेक करते हैं जी हाथ लगाकर। तो हमारा IC जो है बिल्कुल ही हीट नहीं हुआ जी, IC को कोई पता नहीं है जी। तो इससे तो ज़ाहिर होता है जी ये कि हमारे IC को वोल्टेज ही नहीं जा रहे। तो सबसे पहले हम अपने IC के वोल्टेज चेक करेंगे जी। हमारा टेलीविज़न तो चल रहा है, ये देखें आईने में आपको नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले जो हम अपने IC के वोल्टेज चेक करेंगे जी, कि हमारे IC में वोल्टेज जा रहे हैं। तो अभी आपको दिखाते हैं जी। तो अब जी हम अपने IC के वोल्टेज चेक करते हैं जी, वोल्टेज हमारे IC पे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। इस मीटर को हमने ऑन किया है जी, जो कि 20 वोल्ट DC पे सिलेक्ट किया है हमने। तो आपको दिखाते हैं जी वोल्टेज, जो देखें जी,
तो ये हमारा आईसी है जी, ये लगा हुआ हमारा आईसी, ये देखें जी 5 पिन का आईसी होता है जी। तो ये वाला हमारा वीसीसी है जी, जो पिन पहली है जी, जो सेंटर वाली पिन हमारी ग्राउंड की है जी। तो जिन इन दोनों पिनों पे हम चेक करेंगे हमारे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे जी। तो ये वोल्टेज यहाँ पर डिस्टेंस लगी होती है जी 1.5 ओम, इनके ज़रिए चॉपर सप्लाई से जहाँ पर होते हैं, और इस डिस्टेंस से पास होकर 1.5 ओम के डिस्टेंस से ये पास होकर यहाँ पर हमारे होते हैं जी वीसीसी पिन पे आते हैं, हमारा जो आईसीएस की वीसीसी पिन पे आते हैं जी। तो हम चेक करते हैं जी वोल्टेज अपने पिन पे। तो इस ग्राउंड को हम यहाँ पे ग्राउंड कर लेंगे जी हमारे सप्लाई के साथ। तो पहली पिन पे हम वोल्टेज चेक करेंगे जी, हमारे वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। ये देखें जी यहाँ पर कोई वोल्टेज शो नहीं हो रहे जी। तो आपको हमने दिखाया जी वोल्टेज नहीं शो रहा है जी। ये देखें यहाँ पर ये डिस्टेंस लगी है जी, डिस्टेंस पे वोल्टेज आ रहे हैं जी हमारे। ये देखें जी 1197 वोल्टेज आ रहे हैं। डिस्टेंस के अगली तरफ वोल्टेज नहीं आ रहे, यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहे हमारे आईसी को, यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहे। ये देखें जी हमारे आईसी की जो पिन है इस पर वोल्टेज आना चाहिए। ये डिस्टेंस लगी है जी, ये वाली यहाँ से कनेक्टेड है ये। तो ये डिस्टेंस ही ख़राब हो गया जी हमारी। ये यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं देखें, और यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहे। तो ये डिस्टेंस हम 1.5 ओम की जो न्यू डालेंगे जी, तो जो 1 वाट या 2 वाट में लगती है। तो ये देखें यहाँ पर वोल्टेज हमारे सप्लाई के वोल्टेज आ रहे हैं जी। ये देखें हमारे सप्लाई के वोल्टेज हैं वो बिल्कुल ठीक आ रहे हैं। तो ये हम डिस्टेंस को चेंज करते हैं तो फिर आपको दिखाते हैं जी। सबसे पहले ये हम डिस्टेंस को रिमूव करेंगे जी, डिस्टेंस को रिमूव करें। तो ये डिस्टेंस है जी हमने जो निकाली है, ये डिस्टेंस हमने अपने बोर्ड से निकाली है जी। तो ये चल गई है जी। इसकी जगह पे हम न्यू डिस्टेंस लगाएंगे जी 1 ओम की 1 वाट में। तो ये हाफ वाट में थी लगी हुई, 1 ओम या 1.5 ओम 1.5 ओम की लगेगी जी। तो ये हमारी डिस्टेंस है जिसका हम लगाते हैं जी। तो इंशाल्लाह हमारा टीवी चल पड़ेगा। तो डिस्टेंस हमने न्यू लगा दी है जी, इसका बस ऑर्डर करते हैं यहाँ पे। डिस्टेंस को हमने सोल्डर कर लिया जी। तो डिस्टेंस को हमने सोल्डर कर लिया जी। तो अब हम वोल्टेज चेक करेंगे जी। डिस्टेंस हमने लगाई है ये न्यू बिल्कुल, ये देखें जी ये डिस्टेंस हमने न्यू लगा दी है, इसको सोल्डर कर दिया है। तो अब इसके वोल्टेज चेक करते हैं जी। डिस्टेंस हमने न्यू लगा ली है, अब आपको वोल्टेज चेक करते हैं कि हमारे जो आईसी पे वोल्टेज आ गए हैं कि नहीं। तो ये देखें जी ये हमारे 15.31 वोल्टेज आ गए हैं जी हमारे आईसी की स्पिन पर। तो आपको दिखा रहे हैं जी हमारे आईसी की स्पिन पर, ये देखें स्पिन पे हमारे 15.30 वोल्टेज आ गए हैं जी। तो हमारा जो आईसी जो है अब चल पड़ा है जी, हमारे वोल्टेज भी बन गए हैं। तो इंशाल्लाह हमारी आवाज़ आएगी, जिसको चेक करते हैं टेलीविज़न को जी। तो व्यूअर्स अब अपने टेलीविज़न को चेक करते हैं जी ऑन करके कि हमारी आवाज़ आ गई कि नहीं। इस टेलीविज़न को ऑन करते हैं जी। ये देखें जी हमारे टेलीविज़न की आवाज़ जो आ गई है जी बिल्कुल। दूसरा चैनल। मेरे बाबा चाहते थे कि जमींदार को ड्रैगोस से बाखबर कर दें, इसी वजह से उन्हें जहर देकर मार दिया गया। हमारा टेलीविज़न बिल्कुल ओके हो चुका है जी।
तो मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे ये चैनल सब को महज एक सब्सक्राइब इत्तेफाक करें नहीं जी। हो सकता। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट और शेयर करें जी। और अगली वीडियो तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।